हाय गाइस। हम लोग ने आज ग्रोफर्स से उसका गैस स्टोव मंगाया है और हम उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कि वो कैसा है। लेकिन इसकी अनबॉक्सिंग मैं नहीं करूँगा, मेरे कज़न करेंगे। वो उनका इंट्रो देंगे। अब चलिए। तो मेरा नाम है मीर रज़ान अली। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ ग्रोफक्स का गैस स्टोव, जो कि मैंने आज मंगाया है grofux.com से। चलो अनबॉक्सिंग करो, देखेंगे कैसा करते हैं आप। चलिए काटिए अच्छे से। अरे उसको कट करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा कर लो बस। वहाँ से करो सेम। चलो चलो जल्दी जल्दी ओपन करो। यू आर टेकिंग टू मच टाइम ब्रो। खोलो खोलो, कैसा है दिखाओ। तो ये नैनो ग्लास से बना हुआ है। इसका जो ग्लास है वो नैनो ग्लास है। यहाँ पर आप देख सकते हैं नैनो ग्लास गैस स्टोव। चलिए निकालिए, बाहर निकालिए, और निकालिए। चलो निकालो, बाहर निकालो पूरा, रखो। चलो हटाओ, कवर वगैरह हटाओ, सब दिखाओ कैसा है। ओपन करो। ऐसा ये से टर्न करो। ऐसा पलटाओ उसको। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये है ग्रोफर्स का गैस स्टोव और यहाँ पर 1 साल की वारंटी भी दे रहा है ग्रोफर्स। तो अगर कुछ हो जाए तो आप ग्रोफर्स पर जाके हेल्प सेक्शन से कंप्लेन कर सकते हैं। लेकिन इसका जो बर्नर साइज़ है वो बहुत ही छोटा है कंपेयर टू हमारे घर में जो गैस स्टोव्स होते हैं। लेकिन इसका प्राइस 1280 रुपये है, तो उसके हिसाब से काफ़ी अच्छा है। लेकिन इसकी ग्लास जो है वो काफ़ी पतली है और जहाँ तक इसके पुश बटन्स है वो काफ़ी चीप लगते हैं, कोई अच्छी क्वालिटी की तो नहीं है। देखते हैं, यूज़ करने पर मालूम चलेगा कि कैसा है गैस स्टोव। ये चल जाएगा 1 आध साल। और जहाँ तक इसकी ये स्टील की बात है, ये भी बहुत चीप क्वालिटी का लग रहा है। तो कुछ स्ट्रांग नहीं है, बस ऐसे ही है छोटे मोटे। तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो grofers.com पर जाए और परचेज़ कर लीजिए। बस 1280 रुपये का है, या फिर 1300 शायद, रेट्स चेंज होते रहते हैं। आप अगर छोटी सी फैमिली है आपकी, लोग या 5 लोग, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। इससे बड़ी फैमिली है तो ये ना ले, 4 बर्नर्स का आता है वो ख़रीद लें। इसका स्टील देख लीजिए। स्टील देखिए काफ़ी अच्छा है। मैंने नहीं सोचा था कि 1300 में आपको स्टील अच्छी मिलेगी, लेकिन काफ़ी मजबूत लगती है। देखते हैं इसे यूज़ करके कि कब तक चलेगा, कितने साल चलेगा। दैट्स इट गाइस। अगर आपको चाहिए तो बाय कर लीजिए। बाय बाय। ये है अजान अली, साइन ऑफ करते हैं। बाय बोलो। बाय। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब सब्सक्राइब करिए करिए। अजान भाई को हमारे।